भाई देख सकते हैं सुनील होटल के पास में खड़ा हूँ। कुछ ऐसा नजारा होने वाला है आने वाले समय में। ये रोड का देख सकते हैं पीछे जो मैं गली क्रॉस करके यहाँ तक के पहुंचा हूँ, छोटी छोटी गलियां थी जो कि 10 से 15 फुट की मात्रा रह चुकी थी, उसी का डेवलपमेंट ये हो रहा है और 80 फुट में ये रोड तब्दील हो रहा है, जिसमें बड़ी से बड़ी बिल्डिंगों को तोड़ा जा रहा है और इस छोटे से रोड को एक बहुत बड़े रोड में तब्दील किया जा रहा है, डेवलपमेंट किया जा रहा है नागपुर शहर का और विकास किया जा रहा है। तो ये वाला वीडियो बहुत जानदार होने वाला है, बहुत शानदार होने वाला है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो को हाइप भी कर देना। HYP हाइप करने से वीडियो बूस्ट होती है। ये वीडियो मैं बहुत ही मेहनत से बना रहा हूँ, तो लाइक जरूर करना और हाइप भी कर देना। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं मेवा हॉस्पिटल के पास से। हेलो दोस्तों, व्हाट्सअप, कैसे हो आप सब? मैं आपको दोस्त मौसिन यूट्यूबर हाजिर हूँ एक और नया वीडियो लेकर। आज मैं फिर से आपके लिए एक नया अपडेट लेकर आया हूँ ओल्ड भंडारा रोड का, जो कि नया डेवलपमेंट हो रहा है और 80 फीट में तब्दील हो रहा है। भाई देख सकते हैं यहाँ पे काम चालू ही है, JCB लगा है, ट्रक लगा हुआ है। देख सकते हैं अभी फिलहाल मैं खड़ा हूँ मेवा हॉस्पिटल के पास वाली लाइन से, जहाँ से स्टार्टिंग हुई है तोड़ फोड़ की, जो कि सारी तोड़ फोड़ की जो स्टार्टिंग हुई है। देख सकते हैं सामने में मेवा हॉस्पिटल है, चंद्रलोक के सामने में मैं खड़ा हूँ। यहीं से वीडियो का आज फिर से हम स्टार्ट कर रहे हैं और यहाँ से चलेंगे सीधा सतरंजीपुरा सुनील होटल तक के, जहाँ पे पूरा एंड होने वाला है तोड़फोड़ का। ठीक है, चलिए चलते देखते कितना तोड़फोड़ हो रहा है। तो चैनल पे आप लोग नए होंगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए चलते हैं यहाँ से आगे। तो भाई देख सकते हैं कुछ ऐसी तोड़फोड़ हो रही है हंसापुरी की तरफ में। तो देख सकते हैं भाई लोग कुछ इस तरीके से तोड़फोड़ हो रही है। ये देखिए फिलहाल मैं खड़ा हूँ हंसापुरी रोड पे। देखिए यहाँ पे चलेंगे आगे। तो दोस्तों इस वक्त मैं खड़ा हूँ, ले रहा हूँ मैं मोमिनपुरा प्रवेश द्वार के पास। देख सकते काफ़ी बड़ी बड़ी बिल्डिंग यहाँ पे तोड़ी गई है, क्योंकि एनरोचमेंट का जैसा सबको पता है यहाँ पे एनरोचमेंट हुआ है, सबको अपना मुआवजा वगैरह मिला है, ऐसा कुछ नहीं है। पर जो काफ़ी लोग जो फुटपाथ पे दुकानदारी करते थे, जैसे कि बहुत से ठेले वाले हो गए, बहुत से लोग जो हो गए, उनको काफ़ी बेरोजगारी का सामना करना पड़ रहा है। काफ़ी लोगों की दुकानें वगैरह टूट चुकी है। इसमें से कुछ भाई लोग हमारे इधर भी सामने में खड़े हुए हैं, कुछ इधर भी है खड़े हुए। काफ़ी लोगों की दुकानें टूटी है, काफ़ी लोग बेरोजगार भी हुए हैं। ये इतना जो डेवलपमेंट जो हो रहा है नागपुर शहर में, देख सकते हैं ये रहा मोमिनपुरा का गेट। यहाँ पे कोई काम नहीं हो रहा है, यहाँ पे कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। सारा खेल जो है ये ओल्ड भंडारा रोड पर ही हो रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं बड़ी बड़ी बिल्डिंग को तोड़ा फोड़ा जा रहा है, एनरोचमेंट का है सारा खेल। पता है आप लोगों को, ये रोड डेवलप हो रहा है, 80 फीट में तब्दील हो रहा है ये रोड, और सबको मुआवजा भी मिल चुका है लगभग। चलिए फिलहाल हंसापुरी में खड़ा हूँ मैं। ये सामने रहा मयूर बार। ये देखिए कुछ इस तरीके से खेल है। चलिए चलते हैं आगे जाना है हमें इतवारा सतरंजीपुरा होते हुए सुनील होटल। लेट्स गो। तो दोस्तों देख सकते हैं ये वाला रोड जो है ये हंसापुरी वाला रोड है। ये देखिए हर जगह आप लोगों को तोड़फोड़ दिखाई दे रही होंगी। रोड इतना चौड़ा हो चुका है, इसके ऊपर मैंने अभी कई सारे वीडियोस बना चुका हूँ। ये देखिए इधर भी चालू है काम, इधर लोगों ने कंस्ट्रक्शन भी चालू कर दिया अपना। ये देखिए इतना चौड़ा रोड हो चुका है ये वाला। अभी हम लोग पहुंच गए वाड़िया के दवाखाने की तरफ। आगे शायद रास्ता बंद है, हमें गाड़ी घुमा के लेके जाना पड़ेगा।
फिलहाल एक हाथ से ही मैं बाइक पर कैमरा पकड़ के गाड़ी चला रहा हूँ। देख सकते हैं आगे में रास्ता बंद है, तो आप लोग ये रास्ते को थोड़ा सा अवॉइड करिए, क्योंकि ये ओल्ड भंडारा रोड पे काफ़ी काम चालू है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे बड़ी बड़ी बिल्डिंगें टूट रही है, तो आप लोगों ने ये रास्ता बिल्कुल भी आइए नहीं, क्योंकि ये रास्ता पूरा ही बंद है सुनील होटल तक के, सतनजीपुरे तक के। चलिए यहाँ से गाड़ी पलटाएंगे, गली से होकर जाएंगे। तो देख सकते हैं हम लोग फिलहाल हंसापुरी में ही आए हैं। यहाँ पे भी देख सकते कितनी बड़ी बिल्डिंग जो है तोड़फोड़ चालू है, जहाँ रास्ता बंद था। ठीक है, चलते हैं यहाँ से आगे। तो भाई देख सकते हैं काम अब कितनी स्पीड से चालू है। फिलहाल मैं हंसापुरी वाले रोड पर ही हूँ, जो बंद है रोड। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग पूरा तबाही का मंजर बोलूँ या फिर मैं डेवलपमेंट का मंजर बोलूँ, आप लोगों को देख सकते हैं पूरा सन्नाटा है। सारे लोगों के बिजनेस वगैरह सारा कुछ बंद हो चुका है, शॉप्स वगैरह सारी बंद हो चुकी है, और इस रोड पे पूरा सन्नाटा है। और यही हाल आप लोगों को सतनजीपुरे तक के दिखेगा, क्योंकि वहाँ पे भी काफ़ी स्पीड से अभी काम हो रहा है। चलिए अब चलते थोड़ा और आगे। तो मेरे दोस्तों, मैंने पिछले जो वीडियोस बनाया आप लोगों में उसमें बहुत ज़्यादा प्यार दिया, बहुत सपोर्ट किया, बहुत सारे व्यूज़ दिए, ढेर सारे व्यूज़ दिए। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह सपोर्ट और प्यार बना के रखें। आगे चलते हैं। भाई ये वाला मंजर देखिए आप, पूरा खाली, पूरा सन्नाटा और पूरी की पूरी तोड़ फोड़। और ये रोड भी बंद ही है। मैं कैसा भी निकलने के कोशिश कर रहा हूँ यहाँ से, आप लोग अवॉइड करें तो बेहतर है। ठीक है, ठीक है, ये है हंसापुरी वाला रोड, तो आप लोग यहाँ पे भी अवॉइड करें तो बेहतर ही है। चलिए, तो देख सकते हैं फिलहाल मैं खड़ा हूँ नालसाब चौक पर। यहाँ पे भी काफी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें ध्वस्त हो रही है, आप लोग देख सकते हैं। तो देख सकते हैं बड़ी बड़ी बिल्डिंगें जो है ध्वस्त हो रही है। देखिए भाई ऊपर काम चालू है। आगे चलते हैं यहाँ से सीधा। हंसापुरी पार करके हम लोग पहुंचे हैं गांजा खेत के तरफ। देख सकते हैं बिगोरी पुल का काम चालू है यहाँ पे, और ये पीछे देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पे इतना टूटा है। देख सकते हैं पुल के पास पहुंच चुके हम लोग। अब यहाँ से भी इतवारे का तोड़फोड़ चालू है, तो आगे में देखते क्या सीन है। तो देखिए यहाँ पे भी लोगों ने अपना काम चालू कर दिया है, अपना माल वगैरह हटाना चालू कर दिया है अपनी शॉप को। कुछ शॉप्स अभी लगी हुई है, पता नहीं यहाँ का क्या सीन है। तो अभी ये लोग अभी शॉप वगैरह अभी किसी ने हटाए नहीं है। इस तरफ देख सकते हैं, इधर भी तोड़फोड़ चालू है। अभी पूरा यहाँ से पूरा तोड़फोड़ चालू होगा, देखना आगे भी। अभी हम लोग पहुंचने वाले हैं तिन्नल चौक। सामने में देख सकते हैं आपको चौक दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पे ऐसा कोई सीन नहीं दिख रहा है, पर ये सारा टूटने वाला है। ये सारा का सारा टूटेगा ही। ये तिन्नल चौक पहुंच चुके हम लोग। ये रहा तिन्नल चौक। यहाँ से और आगे चलते हैं, आगे में काफी तोड़फोड़ हो रही है। ये रहा तिन्नल चौक, आगे चलते हैं। तो ये वाला मार्केट भी अभी जो आप लोग देख सकते हैं कि अभी यहाँ पे भी काम चालू है। कुछ दुकानें अभी, ये देखिए अभी तक के बहुत सारी दुकानें नहीं टूटी है, पर यहाँ पे अभी काम चालू हो गया है। तो आप लोगों को अगर यहाँ से कुछ शॉपिंग वगैरह करना है, कुछ परचेस करना है, तो आप लोग कर लो, क्योंकि अभी सारी दुकानें क्लोज होने वाली है यहाँ से। चलिए आगे। दोस्तों देख सकते हैं फिलहाल मैं अभी इतवारे के मार्केट में खड़ा हूँ। यहाँ पे भी वही सीन होने वाला है जो पीछे हुआ है। देखिए पीछे सारा तोड़फोड़ हो चुका है। अभी सेम सीन कुछ दिनों बाद यहाँ पे भी होगा। तो आप लोग शॉपिंग वगैरह करना है तो जल्द से जल्द कर लो आप लोग, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, शहीद चौक आने वाला है। भाई जो ये समस्या से छुटकारा पाने के लिए ये डेवलपमेंट हो रहा है। ये देखिए यहाँ पे अभी भी ट्रैफिक है। ये 80 फीट हो जाएगा तो शायद काफी अच्छा हो जाएगा। ये जो शहीद चौक वाला जो रोड है, ये देखिए कोई गली से कम नहीं है। हम लोग जहाँ से अभी गुजर रहे हैं, तो ये सामने में देख सकते हैं आ गया शहीद चौक। तो 80 फीट हो जाए, डेवलपमेंट हो जाए और सब कारोबार अच्छे से सेट हो जाए,
तो बहुत अच्छा बेहतर है अपने नागपुर सिटी के लिए। ये देख सकते हैं हम लोग पहुंच चुके हैं शहीद चौक। यहाँ से आगे जाएंगे शतरंजीपुरा। शतरंजीपुरे की तरफ पहुंच चुके हैं हम लोग। यहाँ पे भी देख सकते हैं कुछ ऐसा चालू है। ये देखिए, इस तरफ चलते हैं। इधर भी देखिए दुकानें पूरी खाली हो चुकी है, तोड़फोड़ हो गई है पूरी यहाँ पे भी। चलिए चलते सीधा। देखो भाई, शतरंजीपुरे का साइड है ये। तो यहाँ पे भी बहुत स्पीड से काम चालू है। इतवारे के जो बीच का सेंटर में था, जो बाटा कंपनी के साइड था, वहाँ पे अभी काफी लोगों ने अभी अपनी शॉप्स वगैरह लगा के रखी है और वो बिल्कुल गली जैसा है। वो तो जल्दी डेवलप हो जाए तो अच्छा हो जाए, लोगों का कारोबार सेट हो जाए आगे। चलो आगे चलते हैं। तो भाई बोल रहा है भाई खड़ा ऊपर देखो। चलो आगे। तो भाई देख सकते हैं इधर भी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें टूट रही है। पिछले वीडियो को भी आप लोगों ने अच्छा काफी हाइप किया था, तो इस वीडियो को भी आप लोग हाइप कर देना, HYPE हाइप कर देना, तो ताकि मुझे बूस्ट मिलेंगी, वीडियो और आगे बनाने में मदद मिलेंगी। चलिए, तो फिलहाल मैं शतरंजीपुरे के साइड में खड़ा हूँ, जहाँ पे देख सकते हैं फल फ्रूट सब्जी भाजी का मार्केट वगैरह लगता है। यहाँ पे हुआ करती थी कोई टॉकीज, मेरे को नाम याद नहीं उसका, शायद अमरदीप टॉकीज हुआ करती थी यहाँ पर। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं आप लोग कुछ ऐसा सीन है। देखिए यहाँ पे काम चालू है। कुछ फुटपाथी दुकानदारों ने अपनी अपनी दुकानें वैसे लगा के रखे हुए हैं, क्योंकि काफ़ी फुटपाथ दुकानदारों का बहुत नुकसान हुआ, बहुत लॉस हो रहा है, कि काफ़ी बेरोजगारी भी बढ़ रही है। इस कारण से डेवलपमेंट हो रहा है तो बेरोजगारी भी बढ़ ही रही है। ये देखिए इधर भाई तोड़फोड़ चालू है। देख सकते हैं कुछ ऐसा सीन है। शतरंजीपुरा चौक के सामने में ही वो दिखाई दे रहा हूँ आपको। उसको पार करके हम जाएंगे सुनील होटल तक के। आज सिर्फ फुटपाथ दुकानदार आपको दिखेंगे इस तरफ। अगर आप लोगों को कुछ शॉपिंग वगैरह करना है तो इतवारा से कुछ खरीद लीजिए। अगर अभी खरीदना है तो फिर कुछ दिनों बाद वो भी नहीं मिलेगा, सारी शॉप्स वगैरह क्लोज हो जाएंगी और काफी डेमोलिशन का काम वहाँ पे होगा। चलिए, देख लो भाई, हम लोग पहुंच चुके हैं शतरंजीपुरा पार करके। हम लोग उसके आगे पहुंच चुके हैं। सामने में देख सकते हैं मस्जिद है बगदादी शाह। यहाँ पे कुछ ऐसा सीन है आप लोग देख सकते हैं, साफ साफ आप लोगों को दिखाई दे रहा है। यहाँ पे भी अभी काफी दुकानें टूट चुकी है, काफी बिल्डिंगें वगैरह यहाँ पे टूट चुकी है। देखिए सामने में आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, मस्जिद है ये सामने में। तो काफी बड़ा रोड है, काफी चौड़ा रोड है। अब टूट जाएगा ओल्ड भंडारा रोड, और क्या क्या से क्या बन जाएगा आप लोग खुद ही देख लेना जब बनेगा। तो ये भी काफी बड़ी सी बिल्डिंग है जो कि टूटने वाली है, जल्दी टूटेंगी। देखिए वहां पे गैस कटर से कटिंग चालू है सामने में। काफी बड़ा रोड है, काफी चौड़ा रोड है, आप लोग देख सकते हैं। अगर जब डेवलपमेंट हो जाएगा और इस रोड का नजारा कुछ और ही होगा। ओ भाई, यहाँ तो बहुत ही जोर शोर से तोड़फोड़ चालू है। देख सकते हैं कितनी बड़ी बिल्डिंग है वो जो टूट रही है। ये वाली तो पूरी बिल्डिंग ही चली गई है। यहाँ तो देख सकते हैं आप लोगों को चारों तरफ से आवाजें आ रही होंगी, चारों तरफ से बड़ी बड़ी बिल्डिंगें टूट रही है। फिलहाल मैं ठेला मार्केट के पास में हूँ, शतरंजीपुरे में, जहाँ ठेला वगैरह का मार्केट है काफी बड़ा सा। चलिए, सुनील होटल सामने में ही है, वहाँ पे वीडियो को एंड करेंगे हम लोग। भाई सुनील होटल के पास पहुंच चुका हूँ, मैंने आपको पूरा नज़ारा दिखा दिया हूँ। अगर वीडियो आपको पसंद आएगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। और भी हजारों वीडियो है मेरे चैनल पे, वो भी आप लोग जाके देख लेना। ये देख सकते हैं सामने में सुनील होटल आप लोगों को दिखाई दे रही होंगी, ये वाली। तो मैं वीडियो को यहीं पे एंड कर रहा हूँ। लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और अपने भाई को हमेशा सपोर्ट करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
थैंक यू एंड टेक केयर।